असलकम सब सबसे पहले आप सब भाइयों को ईद मुबारक ईद के बाद आज हमारी फैक्ट्री ओपन हो गई है और आज की वीडियो हमारी मेनली फ़ोकस करेगी कि डिश के रेट जो आज कल चल रहे हैं क्योंकि आप सबको पता है कि डिश का माल बहुत इंक्रीज हो गया है पर केजी के जी के हिसाब से और उसके हिसाब से डिश का रेट भी काफ़ी हाई हो गया है लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कौन सी डिश ए कैटेगरी में आती है कौन सी बी कैटेगरी में कौन सी सी कैटेगरी में और उसकी प्राइस का डिफरेंस कौन सा होता है अभी ये आपने थोड़ा सा पहले देखा है डिश कैसे बनाई है और ये आपको जिधर से मर्जी लें सबसे अच्छी जो बात देखने वाली होती है कि आप माल की पहचान सबसे पहले करें अभी आपके सामने ये मैं आपको डिश दिखा रहा हूँ ये देखें इसके को, कोने जो बने हुए हैं वो चार लेयर्स में बने हुए हैं अब आपने इस तरह की डिश लेनी है तो ज़ाहरी बात है इसकी अब प्राइस डिफरेंट होगी इसमें आपके पास चार के जी की डिश होती है पाँच के जी की डिश होती है छः के जी की डिश होती है सात के जी की डिश होती है चार फिट में इसी तरह अगर आप दो फिट में चले जाएंगे तो उसमें और कैटेगरी में आ जाएंगे वज़न के हिसाब से उसके भी डिफरेंट है ये आपके सामने चार के जी की डिश पड़ी हुई है चार के जी की डिश अच्छी खासी मजबूत डिश होती है लेकिन हमारे कागज़ों में ये बी कैटेगरी में डिश आती है इससे अच्छी भी डिश है जो छः किलो सात किलो वाली डिश होती है जिसका आप जिस तरह मर्जी बैंड करें वो आपसे कभी बैंड नहीं होगी जब तक आप उसको प्लास्ट थोड़े से तोड़ने की कोशिश नहीं करेंगे अच्छी खासी मजबूत कहने का मतलब यह है कि एक कैटेगरी की डिश अगर आप लेंगे तो वो अच्छी खासी मजबूत डिश होगी ये अब ये दो फीट की डिश लड़का गिन रहा है जो अभी माल जाने के लिए बिल्कुल तैयार है इसके ये तोड़े पैक करेगा और इसका मैं आपको क्लोज़ व्यू भी दिखाता हूँ और उसके बाद मैं आपको ये भी दिखाता हूँ कि 21 की स्टिक कौन से डिश के साथ लगती है 25 की कौन से के साथ होती है और सत्ताईस की कौन के साथ कौन सी डिश के साथ होती है ये गहराई पे बड़ा डिपेंड करता है जितनी गहराई होगी उसके हिसाब से इनकी डिशें लगेंगी स्टिकें लगेंगी सॉरी और आगे आपको मैं जा के दिखाता हूँ जो आप डाउन एक्सपोर्ट क्वालिटी का होता है और लोकल क्वालिटी का होता है ये आपके सामने अभी मैं आपको दिखाने लगाऊँ अप डाउन ये देखें कि ये मैंने अभी हमारे फेसबुक पेज पे, पे पिछले दिनों में ये आप अपलोड अब भी किए गए थे अपलोड क्योंकि लोग कहते थे कि ये किधर है कोई नज़र तो आता नहीं भाई नज़र तो आए ना जब आप एक्सपोर्ट क्वालिटी के पैसे भी भरें अगर आप कहें कि उतने में ही ये आप में माल दे दें तो ये कोई भी आपको नहीं देगा सिर्फ हमारे पास हर क्वालिटी का माल होता है ये आप देख सकते हैं कि आप ना उनको इतना क्लास का कलर किया हुआ है लोग इसको भी डस्ट लगा के आपको बेच देते हैं आपने डस्ट लगवानी होती है या आपने कलर लगवाना होता है ये देखें और उसके अलावा नाटक जो होता है वो गैस वेल्डिंग से होता है या आम वेल्डिंग से होता है ये कुछ बातें हैं जो आपने देखनी होती हैं ये आप ज़रूर जिससे मर्ज़ी डिश लें मैं ये नहीं कहता कि इससे लें उससे लें जिससे मर्जी लें लेकिन ये कुछ बातें होती हैं जो आपने ज़रूर देखनी होती हैं और देख के सोच समझ के डिश लिया करें सौ पचास बीस की बात नहीं होती सारी ज़िंदगी रखनी होती है अगर आपकी डिश को जंग लग जाए तो आपको कोई फ़ायदा नहीं अब ये होता है जिस पे लड़का साइज़ काट के तो स्टिक काटता है स्टिक में भी अब ये होता है कि बारी होती है नॉर्मल होती है अच्छी ख़ासी बारी होती है और हमारी जो स्टिक होती है वो भी अच्छी ख़ासी बारी होती है आप जो डिश लेते हैं वो आप सी क्वालिटी से भी गिरी हुई डिश लेते हैं जिसमें आपको अप आप डाउन जो है हाथ से जितना मर्जी मोड़ ले मुड़ जाता है उसके अलावा स्टिक को जितना सॉरी स्टिक को तो जितना मोड़ना चाहें वो मुड़ जाता है अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि तीन के की डिश लेकिन उससे पहले ये देखें हमारे बगीचे की कटाई हो रही है माशाल्लाह इतना प्यारा बगीचा है इधर फैक्ट्री में आप कभी आए ये देखें फ्रूट भी लग चुका है और इतना क्लास का फ्रूट लगा हुआ है अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि ये तीन के जी की डिश है और ये सामने आपके डिश तीन के जी की पड़ी हुई है ये तकरीबन चालीस पचास सौ डिशें हैं अंदर भी हैं अभी तो ये जाने के लिए तैयार ये तीन के जी की डिश को मैं मोड़ना चाह रहा हूँ लेकिन ये मुड़ नहीं रही मतलब कि ये भी अच्छी क्वालिटी में और अच्छा माल है तीन के जी वाला भी हालांकि तीन के जी में आप इसकी बनावट में बड़ा फ़र्क होता है इसमें और जो माल नीचे यूज़ हो रहा है वो जिस्ती है या काला माल है हमेशा हम यही कहते हैं जिसने काला माल लेना वो जिधर से मर्जी ले ले ये आपके सामने ढाई फिट की डिश तैयार पड़ी है इसको कलर करने के लिए ये भट्टी है हमारे पास इस भट्टी में हम लगाएंगे और इसके बाद आपको फाइनल प्रोडक्ट दिखाते हैं जो कलर होने के बाद निकलती है और मार्केट में जाने जाती है जो हमारी डिश है ये आपके सामने आ रही है बाकी हमारा नंबर अभी स्क्रीन पे आया है आप कॉल कर लें अलीपुर चौक गुजरा वाला के करीब जब मर्जी आप आ जाएँ ये वो कलर्स हैं जो अभी हो के निकले हैं भट्टी से ये आप देख सकते हैं रेड है ब्लू है सब्ज़ है नीला है पीला है जिस तरह की आपकी रिक्वायरमेंट होगी जिस तरह के माल जित आपके पैसे आप भेजेंगे उस तरह का आपको माल मिल जाएगा बाकी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें इसको लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि अगली वीडियो हम किस चीज़ पर बनाएँ